चल हो गया, वो स्टार्ट हो गया मैच। रेडी है ना? हाँ रेडी हूँ। चल चलें, बस होगी स्टार्ट। चलेगा? मिला कुछ? स्पारिंग स्टार्ट हुई रहती है जल्दी। ग्रीन सूट मिल गया हमको। लकी। नहीं हम खाली हुए नहीं लेते। दरवाजे बंद करते हैं सारे। दरवाजे बंद करके आइए, ठीक है? आ जा, सेफ जोन में ही है। दिखेगा बंदे? फटाफट फॉलो करते। सामने था अभी, सामने जाओ।
अभी तो जो इसलिए करवाया टाइम होने पे ऐसा कर सकें हम। अब ये घर में रहना अच्छा नहीं है, अब निकल लो यहाँ से, क्योंकि उन्हें पता लग गया हमारे बारे में। यहाँ पे चलना तो था। कहाँ है? हट हट। यार तेरे को मना करा था ना गुन्नी यार। वेट कर, शायद हेल्प आ जाए। शायद हेल्प आ रहे आगे हेल्प आ गई। थैंक यू ब्रोस, फॉलो माय इंस्ट्रक्शंस, नहीं तो हारेंगे ही हारेंगे। फॉलो नहीं करेगा तो हारेंगे, कुछ भी कर ले। अरे फॉलो नहीं करेगा तो हारेंगे ही हारेंगे, अभी बता रहा हूँ। फॉलो कर ले इसे भैया। हेल्थ किट है तेरे पे, लगा लेना, फिर उन्हें करना देता रिवाइव। चलो बच्चे सेफ जोन में चलते हैं। चल चल जल्दी चल जल्दी जल्दी, मैं जा रहा हूँ, ठीक है। ये तो बड़ा टफ हो गया मैच। एक प्लेयर मर गया हमारा। तू तो जिंदा ना अभी। जंपिंग हिंट नहीं मिल रहा कहाँ से गोलियाँ। एक ही प्लेयर है बस, इतना पता है।
Vivain. Thank you guys for watching. Please subscribe, like, comment, share. Thank you so much.